Hello and welcome to Inspiration IAS Daily News Analysis. Today is 18th June 2021 and we are going to discuss the important news articles of Hindu, Indian Express, PIB and Assam Tribune. Please note that you can download this lecture PDF from our website www.inspirationias.org, as well as you can also download daily MCQ and Vishleshan from our website by clicking this link below. Alternatively, you can follow our social media page like Facebook, Instagram and Telegram channel for other study materials and notes. Inspiration IAS has started its online foundation batches for UPSC as well as other state PCS examinations. So if you are preparing for UPSC or other state PCS, then you can enroll in our online come offline foundation batches, where you will be getting the highly interactive classes of India's top UPSC educators. And this program has a unique features in which you have options to shift it from the online to offline format. So whenever the situations permits, you can even shift your online classes to the offline batches. For more information, you can call in this given number, or you can also register in our website. Inspiration IAS has started its online mock test series for UPSC and other state PCS examinations. So if you are preparing for this year prelims examinations 2021, then you can enroll in our mock test series. This mock test series will be available both in online as well as offline format. So for more information, you can call in this given number, or even you can register in our website www.inspirationias.org. So let's start our today's daily news analysis. सो आज का हमारा पहला न्यूज है। रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने इनिशिएट किया है डीप ओशन मिशंस। डीप ओशन मिशन एक ऐसा मिशन है विच इज गोइंग टू एक्सप्लोर द डीप एबाइसल प्लेन ऑफ द ओशंस। समुद्र का जो सी फ्लोर है उसको एक्सप्लोर करने की बात की जा रही है इस डीप ओशन मिशंस में। और जैसे कि आपको मालूम होगा, डीप समुद्र जो होते हैं उसमें बहुत सारे मिनरल्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं जो नोड्यूल्स के फॉर्म में होते हैं, और कभी कभी ये भी होता है कि उसमें डीप जो रेयर अर्थ मेटल्स होते हैं वो भी मिलते हैं। तो थोड़ा समझते हैं आखिर ये डीप ओशन मिशंस क्या है और इसमें कौन कौन से प्रोविजंस हैं। अगर कहा जाए डीप ओशन मिशंस के बारे में, तो रिसेंटली द कैबिनेट कमिटी ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स हैज अप्रूव्ड द प्रपोजल्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस on the deep ocean missions to explore the deep recesses of the oceans। ठीक है, तो ओशंस के जो डीप रेसेस है उसको एक्सप्लोर करने की बात की जा रही है इसमें। अर्लियर ये जो मिशंस है ऑलरेडी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस हैव ऑलरेडी रोल्ड आउट टू ड्राफ्ट द ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी। देखिए, इंडियन गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया है ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी, और कहा यह जा रहा है कि हम आने वाले टाइम में लगभग 2030 तक Blue economy will be one of the 10 core industries, 10 core economy of the India। और इसके लिए जरूरी है कि हमें ये सारे जो इनिशिएटिव्स हैं लेने होंगे, so that we can explore the sea floor and we can even mine those sea floor where large amount of mineral resources are present। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते होंगे, there are various types of nodules, जैसे कि ferromanganese nodules on the ocean bed जो metal rich होता है crust, और which holds large amount of minerals। की पॉइंट क्या है? द कॉस्ट ऑफ द मिशंस हैज बीन एस्टिमेटेड टू बी अराउंड 4077 करोड़ एंड इट विल बी इन्वेस्टेड ओवर 5 year पीरियड। ये एक फेज वाइज इंप्लीमेंटेशंस होगा, और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस विल बी द नोडल मिनिस्ट्री। This will be a mission mode project for us to support the blue economy initiatives of the government of India, and blue economy is the sustainable use of ocean resources for economic growth। obviously बात है, जो blue economy होगा वो oceans के जो resources होगा उसको explore करके या उसको extract करके हमारे इस blue economy को sustainable बनाया जाएगा। This blue economy will help in providing large amount of livelihood and jobs, as well as it will also help in exploring the ocean ecosystem and health। लार्ज अमाउंट ऑफ टेक्नोलॉजी अगर देखा जाए तो ये टेक्नोलॉजी जो ब्लू इकोनॉमी की है ऑलमोस्ट सिर्फ 5 कंट्रीज के पास है, जैसे कि यूएस, रशिया, फ्रांस, जापान एंड इंडिया। फ्रांस एंड जापान एंड चाइना, वेयर एज इंडिया विल बी द 6th countries to have this economy। सिग्निफिकेंस क्या है? जैसे आप लोगों को मालूम होगा कि ये हमारे जो इंडिया है इट इज लोकेटेड इन ए वेरी आइडियल पोजीशंस, और हमारे यहाँ 3 तरफ से ओशंस घिरे हुए हैं। ये जो आपको रीजन दिख रहा है ये इंडिया का एक सबसे बड़ा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, और यहाँ पर हम ये रिसोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो इट इज अ लार्ज अमाउंट ऑफ एरियाज वेयर इंडिया कैन एक्सप्लोर दिस नोड्यूल्स।
अगर समझा जाए, ओशंस कवर्स अराउंड 70% ऑफ द ग्लोब, रिमेन्स ए की पार्ट ऑफ आवर लाइफ, एंड अबाउट 95% ऑफ द डीप ओशन रिमेन्स अनएक्सप्लोर्ड। मीन्स ऑलमोस्ट देखिएगा कि स्पेस में जितना हमारा एक्सप्लोरेशन हुआ उससे कम एक्सप्लोरेशन हमारे ओशंस में हुआ है, एंड 95% ऑफ डीप ओशंस रिमेन अनएक्सप्लोर्ड। Three sides of India are surrounded by the oceans, and around 30% of the country's population is living in coastal areas. And the ocean is a major economic factor supporting fisheries and aquaculture, tourism, livelihood, and blue trade. दूसरा, इंडिया हैज ए यूनिक मैरीटाइम पोजीशंस। हमारी जो ऑलमोस्ट जो कोस्ट लाइन है वो 7,517 किलोमीटर लॉन्ग है, विच स्प्रेड अराउंड 9 कोस्टल स्टेट्स। काफी इंपॉर्टेंट है ये, कभी कभी यूपीएससी में पूछा जाता है। 9 कोस्टल स्टेट्स है एंड 1382 आइलैंड्स हमारे हैं यहाँ। द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो विजन है न्यू इंडिया बाय 2030 announced in February 2019 highlighted that blue economy was one of the 10 core dimensions of the growth. ओशंस आर ऑल्सो स्टोर हाउस ऑफ फूड। जैसे कि हमको मालूम होगा, ओशंस स्टोर हाउस ऑफ फूड होता है। इवन दे स्टोर लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी, मिनरल्स, मेडिसिन, मॉड्यूलेटर्स ऑफ वेदर एंड क्लाइमेट एंड अंडरपिन लाइफ ऑन अर्थ। नेक्स्ट, oceans is considered to be the importance of the oceans on sustainability. The UN has declared the decade 2021 to 2030 as the decade of ocean science for sustainable development. तो काफी बड़ी इकोनॉमी है। अगर इसको एक्सप्लोर किया जाएगा, इट विल हेल्प अस इन प्रोवाइडिंग लार्ज अमाउंट ऑफ लाइवलीहुड एज वेल एज लार्ज अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज। इंडिया के और कुछ इकोनॉमी इनिशिएटिव है ओशन से रिलेटेड, जैसे कि आपको मालूम होगा, इंडिया नॉर्वे टास्क फोर्स ऑन ब्लू इकोनॉमी फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। दूसरा जो है सागरमाला प्रोजेक्ट। तीसरा जो है ओ स्मार्ट। बेसिकली ये एक तरह का अम्ब्रेला स्कीम्स है इन द नेम ऑफ ओ स्मार्ट, विच एम्स एट रेगुलेटेड यूज ऑफ ओशंस मैरीन रिसोर्सेज फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। नेक्स्ट है इंटीग्रेटेड कोस्टल जोन मैनेजमेंट। इट फोकसेस ऑन कंजर्वेशन ऑफ कोस्टलाइन एंड मैरीन रिसोर्सेज एंड इंप्रूविंग लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज फॉर कोस्टल कम्युनिटीज। एंड नेक्स्ट है नेशनल फिशरीज पॉलिसीज। तो ये कुछ अदर इनिशिएटिव्स है ओशन से रिलेटेड। चलिए, हमारा अगला न्यूज है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है कि दे आर गोइंग टू कॉर्पोरेटाइज द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। ये न्यूज क्या है थोड़ा समझते हैं। कुछ ह्यूज एंड क्राइज भी हो रही है, कुछ लोग अपोज भी कर रहे हैं इस प्रोविजंस को। समझते हैं डिटेल में। देखिए, रिसेंटली न्यूज ये है, रिसेंटली द यूनियन कैबिनेट अप्रूव्ड ए प्लान टू कॉर्पोरेटाइज द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड वह बोर्ड होता है जो हमारे जो डिफेंस इक्विपमेंट्स को डेवलप करता है, जैसे कि गन्स, एमुनिशंस वगैरह। नेक्स्ट, इसका न्यू स्ट्रक्चर जो बेसिकली प्रपोज किया गया है कि अभी तक हमारे जो 41 फैक्ट्रीज है हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में, और इन सबको डिसॉल्व करके न्यू डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बना दिया जाएगा। And the newly created entities will be 100% owned by the government. These entities will be responsible for different verticals of the products such as ammunitions, and explosive group will be engaged in production of ammunitions, while a vehicle group will engage in production of defense, mobility and combat vehicles. All Ordnance Factory Board employee in the production unit will be transferred to the new corporate entities on a deemed deputations, initially for a period of 2 years without changing their service condition as central government employee. लोगों को जो employees है उनको यही दिक्कत है कि कहीं अगर ये कॉर्पोरेटाइजेशन हो गया ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का, तो कहीं उनके जॉब कहीं वो प्राइवेट के हाथों में ना चला जाए। और जैसे कि डिफेंस जो सेक्टर होता है बहुत ही डायनेमिक होता है, बहुत जल्दी चेंजेस होती है, तो इसमें ये हो सकता है कि कहीं उनके जॉब्स वगैरह वो जॉबलेस ना हो जाए, इसके चलते उनको एक कंसर्न है। गवर्नमेंट ने कहा है कि जो पेंशन लाइबिलिटीज है जो रिटायरी है, ऑलमोस्ट वो गवर्नमेंट ही उसको बेयर करेगी, उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि उसमें कोई चेंजेस होगा। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड एक तरह का अगर देखा जाए, इट इज अम्ब्रेला बॉडी फॉर द ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज एंड रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस एंड इज करंटली सबऑर्डिनेट ऑफिस ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में आता है। ये हेडक्वार्टर उनका कोलकाता में। The first Indian ordnance factory was set up in the year 1712 by the Dutch company as a gunpowder factory, West Bengal. West Bengal में स्टार्ट हुआ था। And it is a conglomerate of 41 factories, 9 training institutes, 3 regional marketing centers and 5 regional controller of safety. तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसको डच कंपनी ने इसको स्टैब्लिश किया था, ना कि ब्रिटिश।
हेडक्वार्टर है कोलकाता। सिग्निफिकेंस, ए मेजर चंक ऑफ द वेपन, एमुनिशंस एंड सप्लायर्स फॉर नॉट जस्ट आर्म फोर्सेस बट आल्सो पैरामिलिट्री एंड पुलिस फोर्सेस कम फ्रॉम द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड रन फैक्ट्रीज। तो पुलिस के लिए भी अगर कोई चीज एमुनिशंस वगैरह की रिक्वायरमेंट होती है तो ये हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से ही आता है। Next, production includes civilian and military grade arms and ammunitions, explosive propellants and chemicals for missile systems, military vehicles, armored vehicles, optical devices, parachutes, support equipments, troop clothing and general store items। तो ये सब भी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ही बनाता है। देखिए गवर्नमेंट ने क्या रीजन दिया है इस कॉर्पोरेटाइजेशंस के। गवर्नमेंट ये कह रही है कि ए परफॉर्मेंस इवोल्यूशंस बाय द कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल इन इट्स रिपोर्ट फॉर 2019 ऑन द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड हाईलाइटेड फ्यू ऑफ द लैक्यूनी व्हिच इल्स दिस ऑर्गेनाइजेशंस। देखिए सीएजी ने कुछ इसके एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के ऊपर में एक रिपोर्ट तैयार किया था 2019 में। उन्होंने कहा था कि इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो लूज है या इवन देयर आर सर्टेन लूप होल्स इन द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जिसके चलते इनका ग्रोथ नहीं हो रहा है। Overhead expenses not directly attributed to creating a product or services constitute a staggering 33% of overall allotted budget for the year। सीएजी ने यह भी कहा है कि जो भी एक्सपेंसेस इसके ऊपर में खर्च हो रहे हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के ऊपर में ऑलमोस्ट अराउंड लार्ज अमाउंट ऑफ मनी वो इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट के क्रिएशन और ग्रोथ में हो ही नहीं रहा है। The major contributors being supervision cost and indirect labor cost। The major contributors जो है जो supervision cost हो रहा है या indirect labor cost हो रही है। Delayed production, the ordnance factory would achieve production target for only 49% of its items and more than half the inventory was stored in hand procured for manufacture but not used within the year by the factories। ये भी होता है कि बहुत सारी चीजें खरीदी जाती है फैक्ट्रीज के लिए बट उसका यूज ही नहीं होता है। और तीसरा लास्ट जो है आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव ऑल्सो कॉल फॉर द कॉर्पोरेटाइजेशन ऑफ ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड फॉर इंप्रूविंग ऑटोनॉमी अकाउंटेबिलिटी एंड एफिशिएंसी इन ऑर्डिनेंस सप्लायर्स। तो इससे क्या होगा कि थोड़ा कॉम्पिटिशंस भी आएगा और एक तरह से अगर एक एफिशिएंसी और अकाउंटेबिलिटी भी आएगी इस कॉर्पोरेटाइजेशन करने से। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस ऑफ न्यू स्ट्रक्चर क्या होगा। द रीस्ट्रक्चर वुड आल्सो हेल्प इन ओवरकमिंग वेरियस शॉर्टकमिंग्स इन द एग्जिस्टिंग सिस्टम ऑफ द ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड बाय एलिमिनेटिंग इनएफिशिएंट सप्लाई चेन एंड प्रोवाइड दिस कंपनीज incentives to become competitive and explore new opportunities in the market। It will allow these companies autonomy as well as help improve accountability and efficiency। आमतौर पे ऐसा भी होता है कि गवर्नमेंट जितने भी कंपनियां होती है उसमें बहुत सारे ऐसी कंपनियां हो गई है जो आमतौर पे व्हाइट एलिफेंट हो गए। उनको लगता है कि काम करे ना करे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये भी बहुत सारे रीजंस होते हैं जिस इस तरह के चलते ये प्रॉब्लम होती है। The restructuring is aimed at transforming the ordnance factory into a productive and profitable assets, deepen their specializations in product range, enhance competitiveness and improve quality and cost efficiency। Apprehensions क्या है? One of the main apprehensions of the employee is that corporations, ownerships and management lies with the government would eventually lead to privatizations, transfer of ownership and management rights to the private players। उनको सबसे बड़ी कंसर्न ये है कि कहीं ये कॉर्पोरेटाइज हुआ तो कहीं ये चीजों को प्राइवेट के हाथों में ना चला जाए। दूसरा, द न्यू कॉर्पोरेट एंटिटीज वुड नॉट बी एबल टू सर्वाइव द यूनिक मार्केट एनवायरनमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्ट्स दैट हैज वेरी अनस्टेबल डिमांड एंड सप्लाई डायनेमिक्स। क्योंकि डिफेंस में जो डिमांड होते हैं अनस्टेबल होते हैं और जरूरी नहीं होता हमेशा मार्केट रहेगा ही। तो कभी कभी क्या होता हो सकता है अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो ये कई प्राइवेट कंपनियां इनको बंद ना कर दे। Restructuring will result in general autonomy and lesser government control over the corporations, but there is a fear of job loss। तो job loss सबसे बड़ा fear है। Next, way forward क्या है? The corporatization of ordnance factory board is likely to transfer ordnance factories into a modernized state-of-art facilities with flexible and better decision making in its functioning, and there is need to have a reflective roadmap for the plan। This can help to ease the apprehension regarding the corporatizations। हमारा next news है loan to Sri Lanka for solar energy। Recently, India has signed an MOU in which they have provided somewhere around $100 million a line of credit to Sri Lanka for projects in the solar energy sector। तो सोलर एनर्जी सेक्टर के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लगभग $100 मिलियन का एक लाइन ऑफ क्रेडिट श्रीलंका को दिया है।
एंड द लाइन ऑफ क्रेडिट इज फॉर ए पीरियड ऑफ 20 ईयर, 20 साल के लिए, विथ एन इंटरेस्ट ऑफ 1.75%, ये 1.75% के इंटरेस्ट पर। द एग्रीमेंट वॉज साइन बिटवीन गवर्नमेंट ऑफ श्रीलंका एंड एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बैंक ऑफ इंडिया, एक्सिम बैंक है। एक्सिम बैंक इज ए स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होली ओन्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। सिग्निफिकेंस ये है, इट विल हेल्प फाइनेंस वेरियस प्रोजेक्ट्स इन द सोलर एनर्जी सेक्टर इन श्रीलंका सच एज रूफटॉप सोलर photovoltaic system for household and government buildings, and some of these projects were announced during the founding conference of International Solar Alliance held in March 2018 in Delhi। अदर जो इनिशिएटिव्स है ग्लोबल कोऑपरेशन फॉर सोलर एनर्जी, जिसमें पहला है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। It was launched by Prime Minister of India and President of France in 2015 on the sideline of United Nations Climate Change Conference 21, with 121 solar resource rich countries lying fully or partially between the Tropic of Cancer and Capricorn। तो उन सब सारी कंट्रीज का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के बीच में रहते हैं, एंड वेयर लार्ज अमाउंट ऑफ या सनशाइन वहां पर ज्यादा होता है। एंड दिस आर बेसिकली द सोलर रिच कंट्रीज। As per and 89 countries have signed the ISA framework agreement। ISA vision is to enable one world, one sun, one grid, इसका ये विजन है। एंड वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड जो है, इट्स फोकसेस ऑन फ्रेमवर्क ऑफ फैसिलिटेटिंग ग्लोबल corporations building a global ecosystem of interconnected renewable energy resources, mainly solar energy, that can be seamlessly shared। तो ये इनिशिएटिव बेसिकली है सोलर एनर्जी को हार्वेस्ट करने की। जैसे कि मालूम होगा कि जितने भी कंट्रीज जो हमारे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के अंदर में आते हैं, उनके पास एक हाई अमाउंट ऑफ सनशाइन टाइम पीरियड होता है, और इस टाइम पीरियड में इट कैन प्रोड्यूस लार्ज अमाउंट ऑफ सोलर एनर्जी, जो आज के हमारे जो क्रूड ऑयल है या फॉसिल फ्यूल है उसको रिप्लेस कर सकता है। तो सोलर पैनल या सोलर एनर्जी पर बहुत ज्यादा काम हो सकता है। आने वाले टाइम में वी कैन डेवलप सर्टेन टेक्नोलॉजीज वेयर वी कैन हार्वेस्ट लार्ज अमाउंट ऑफ सोलर एनर्जी, एंड इंटरनेशनल सोलर अलायंस इज वन ऑफ सच ग्लोबल कोऑपरेशन इन द सोलर एनर्जी। नेक्स्ट अदर स्कीम्स, अगर इंडिया के बारे में देखा जाए कि कौन कौन सी चीजें हम लोग डेवलप कर रहे हैं या कौन कौन सी स्कीम्स है हमारे सोलर एनर्जी के अंतर्गत, तो रिसेंटली इंडिया अचीव्ड 5th ग्लोबल पोजीशन इन सोलर पावर डिप्लॉयमेंट बाय सरपासिंग इटली। इटली से भी ज्यादा हमने ये सोलर एनर्जी पावर प्रोड्यूस किया है। इसमें जो मिशंस है, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट मिशन है नेशनल सोलर मिशंस। इट एम्स टू एस्टैब्लिश इंडिया एज ए ग्लोबल लीडर इन सोलर एनर्जी बाय क्रिएटिंग द पॉलिसी कंडीशंस फॉर इट्स डिप्लॉयमेंट अक्रॉस द कंट्रीज। दूसरा है रूफटॉप सोलर स्कीम्स टू जनरेट सोलर पावर बाय इंस्टॉलिंग सोलर पैनल ऑन द रूफ ऑफ द हाउसेस। तीसरा है प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव्स स्कीम टू प्रमोट मैन्युफैक्चरिंग ऑफ हाई एफिशिएंसी सोलर फोटोवोल्टाइक सेल। फोर्थ जो है स्कीम फॉर डेवलपमेंट ऑफ अल्ट्रा मेगा रिन्यूएबल एनर्जी पावर रिस्क पार्क। इट इज ए स्कीम टू डेवलप अल्ट्रा मेगा रिन्यूएबल एनर्जी पावर पार्क। नेक्स्ट है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, जिसको पीएम कुसुम भी बोला जाता है। एंड द स्कीम कवर ग्रिड कनेक्टेड रिन्यूएबल एनर्जी पावर प्लांट। नेक्स्ट नेशनल विंड सोलर हाइब्रिड पॉलिसी 2018। इट एम्स ऑब्जेक्टिव इज टू प्रोवाइड ए फ्रेमवर्क फॉर प्रमोशन ऑफ लार्ज ग्रिड कनेक्टेड wind solar photovoltaic hybrid system for optimal and efficient utilization of wind and solar resources। नेक्स्ट है अटल ज्योति योजना। इट इज लॉन्च्ड इन सितंबर 2016 फॉर द इंस्टॉलेशन ऑफ सोलर स्ट्रीट लाइटिंग। एंड सूर्य मित्र स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, एंड इट हेल्प्स टू प्रोवाइड स्किल ट्रेनिंग टू रूरल यूथ्स इन हैंडलिंग सोलर इंस्टॉलेशंस। तो ये बेसिकली कुछ स्कीम्स हैं सोलर एनर्जी से रिलेटेड। चलिए हमारा अगला न्यूज है न्यू नॉर्म्स ऑन हॉल मार्किंग ऑफ गोल्ड। जैसे रिसेंटली आप लोगों को मालूम होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने न्यू हॉल मार्किंग स्कीम लॉन्च किया है, और कहा यह गया है कि जितने भी सोने या इस तरह की चीजें जो ऑर्नामेंट्स बन रहे हैं, ज्वेलरी बन रहे हैं, उनमें न्यू हॉल मार्किंग करना कंपलसरी होगा। इस न्यू हॉल मार्किंग में 4 स्टैंडर्ड होंगे या 4 मार्क होंगे। एक तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का लोगो होगा, दूसरा प्योरिटी ऑफ गोल्ड, कितना गोल्ड है, दूसरा एसएस सेंटर कहां पर इसको मेजर किया गया है, और तीसरा होगा ज्वेलरी आइडेंटिफिकेशन मार्क्स या ज्वेलर्स आइडेंटिफिकेशन मार्क। Recently, the Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution made it mandatory for hallmarking of gold jewelry, which will be implemented in a phased manner।
Hallmarking is basically the Bureau of Indian Standard, which operates the gold and silver hallmarking scheme in India, defines hallmarking as the accurate determination and official recording of the proportionate content of precious metal in precious metal articles. ये hallmarking है, it is a guarantee of purity or fineness of precious metals article which started in 2000, and in India at present 2 precious metal namely gold and silver has been bought under the purview of the hallmarking. सिर्फ gold और silver को ही डाला गया इसके अंदर में. The BIS certified jeweler can get their jewelry hallmarked from any of the BIS recognized assaying and hallmarking centers. And earlier it was optional for the jewelers, and thus only 40% of the gold jewelry were getting hallmarked. तो अभी क्या, पहले तो क्या था, ऑप्शनल था, अभी इसको कंपलसरी कर दिया गया है. BIS के बारे में समझा जाए तो ये जो सर्टिफिकेशंस कहा जाए तो ये जो इम्प्लीमेंटेशंस होगा हॉलमार्किंग का, ये फेज वाइज होगा. And in the first phase, gold hallmarking will be available only in 256 districts, and jewelers having annual turnover above ₹40 lakhs will come under its purview. जिनके annual turnover 40 lakhs से ऊपर है वही इसके अंदर में आएंगे. दूसरा, a certain category of jewelry and items will also be exempted from the mandatory requirement of hallmarking. कुछ जो आइटम्स होंगे उनको exempt कर दिया जाएगा. Jewelry for international exhibitions, jewelry for government approved business to business domestic exhibition will be exempted from the mandatory hallmarking. So इनके ऊपर में hallmarking करने की जरूरत नहीं होगी. नीड फॉर गोल्ड हॉलमार्किंग क्यों? देखिए, इंडिया इज द बिगेस्ट कंज्यूमर ऑफ गोल्ड, जैसे हम लोग को मालूम है. हाउएवर द लेवल ऑफ हॉलमार्क ज्वेलरी इज वेरी लो इन द कंट्री. इंडिया में दो हम लोग सबसे बड़े मतलब कंज्यूमर है गोल्ड के, बट यहाँ पर जो हॉलमार्किंग ज्वेलरी होती है वो बहुत कम है. और द मैंडेटरी hallmarking will promote the public against a lower cartage, the fractions of gold, pure gold, and ensures consumer do not get cheated while buying gold ornaments. It will help to get the purity as marked on the ornaments. It will bring in transparency and assure the consumers of quality. It will weed out anomalies and corruption in the system of manufacturing of jewelry. तो ये काफी important है और ये स्कीम आमतौर पर लॉन्च हर जगह कर देना चाहिए. इससे लोगों को एक भरोसा रहेगा कि उन्होंने जो भी अपने पैसों से खरीदा है वो ओरिजिनल है. एट द एंड हमारा वन लाइनर. सबसे पहला जीवन वायु. ये बेसिकली IIT रोपर ने एक डेवलप किया नेशन फर्स्ट पावर फ्री CPAP डिवाइस, जिसको हम लोग बोलते हैं जीवन वायु. दिस सब्स्टिट्यूट ऑफ CPAP मशीन कैन फंक्शन इवन विदाउट इलेक्ट्रिसिटी. इवन ये इलेक्ट्रिसिटी के बिना भी ये चल सकता है और ये असिस्टिव रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है. एंड इट इज इंडियाज फर्स्ट सच डिवाइस विच फंक्शन इवन विदाउट इलेक्ट्रिसिटी. It is adapted to both kind of oxygen generations unit like oxygen cylinder and oxygen pipeline in the hospital. तो दोनों तरह के ऑक्सीजन में ये काम करता है, ये जनरेट करता है. And it is a leak proof low cost CPAP delivery system. It can deliver high flow oxygen which is 20 to 6 liters per minute. तो काफी अच्छा इनिशिएटिव है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो ऐसे गांव जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहां पर इस जीवन वायु इक्विपमेंट को यूज किया जा सकता है या इस मशीन को. नेक्स्ट है सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट. केरला कैबिनेट ने अप्रूव किया सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट और उन्होंने ये लैंड का एक्विजिशन भी स्टार्ट कर दिया. सिल्वर लाइन है क्या? बेसिकली इट इज ए फ्लैगशिप सेमी हाई स्पीड रेलवे प्रोजेक्ट. सेमी हाई स्पीड रेलवे प्रोजेक्ट है एंड ये केरला में इंप्लीमेंट होगा. सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट इज ए केरला सेमी हाई स्पीड रेलवे प्रोजेक्ट एम्स टू रिड्यूस ट्रेवल टाइम बिटवीन केरला's नॉर्दर्न एंड साउदर्न एंड्स. डिस्टेंस 529 किलोमीटर लॉन्ग होगा, कवरिंग 11 डिस्ट्रिक्ट्स थ्रू 11 स्टेशंस, एंड इट विल लिंक थिरुवनंतपुरम विथ इट्स नॉर्दर्न एंड ऑफ Kasaragod. Implemented by the Kerala Rail Development Corporations will execute this project. केरला रेल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन एक तरह का जॉइंट वेंचर है केरला गवर्नमेंट और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का. तो ये कुछ है UPSC प्रीलिम्स 2021 वन लाइनर. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आज के लिए इतना ही. कल हम फिर मिलते हैं DNA के एक अलग सेगमेंट पे. तब तक के लिए शुक्रिया एंड प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर YouTube चैनल एंड शेयर दिस वीडियो along with your friends.